दूसरों की बुराई करना तो उसकी फितरत है, रंग बदलना तो गिरगिट की फितरत होती है, चाय कभी पीना तो सबकी फितरत होती है, बढ़ा चढ़ाकर बात करना तो उसकी फितरत है। गाइस, इस प्रकार के सेंटेंसेस को हम हमारे डे टू डे लाइफ में कभी ना कभी यूज करते हैं। इस प्रकार के सेंटेंसेस को हम इंग्लिश में कैसे कहेंगे जहाँ पर हम वर्ड यूज करते हैं फितरत? चलिए सबसे पहले इसके इंग्लिश जान लेते हैं। फितरत, इसे हम इस प्रकार भी कहते हैं, आदत या फिर प्रवृत्ति। इन तीनों का मतलब एक ही होता है, बट कहने का फर्क होता है। इसके लिए हम इंग्लिश में फ्रेजेस करते हैं टेंड टू। चलिए इसका कंप्लीट स्ट्रक्चर देख लेते हैं। स्ट्रक्चर में पहले आपको यूज कर देनी है सब्जेक्ट, इसके बाद टेंड टू या फिर टेंड्स टू, इसके बाद आपको यूज कर देनी है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्ट या फिर अदर वर्ब्स। मैं आपको और एक चीज क्लियर कर दूं, टेंड्स टू आप यूज करेंगे ही, सी, इट, नेम के पास, और टेंड टू आप यूज करेंगे बाकी पर्सन के पास। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं ताकि आपको ये स्ट्रक्चर और भी अच्छे से क्लियर हो जाए। दूसरों की बुराई करना तो उसकी फितरत है। He tends to speak ill of others. He tends to speak ill of others. Or you can say he tends to bad mouth others. He tends to bad mouth others. बढ़ा चढ़ाकर बात करना तो उसकी फितरत है। She tends to exaggerate. She tends to exaggerate. चाय कभी पीना तो सबकी फितरत होती है। Everybody tends to take tea and coffee. Everybody tends to take tea and coffee. रंग बदलना तो गिरगिट की फितरत होती है। Chameleon tends to change colors. Chameleon tends to change colors. धोखा देना तो तुम्हारी फितरत है। You tend to deceive. You tend to deceive. पढ़ाई से भागना तो तुम्हारी फितरत है। You tend to run away from studies. You tend to run away from studies. भावनात्मक होना तो महिलाओं की फितरत होती है। Women tend to be emotional. Women tend to be emotional. बहाने बनाना तो तुम्हारी फितरत है। You tend to make excuses. You tend to make excuses. बढ़ा चढ़ाकर बात करना तो उसकी फितरत है। She tends to exaggerate. She tends to exaggerate. गलतियां करना तो इंसान की फितरत है। Man tends to make mistakes. Man tends to make mistakes. झूठ बोलना तो उसकी फितरत है। He tends to lie. He tends to lie.